तो ये छोटी बच्ची अपने आंगन में खेल रही होती है, तभी एक लड़का घर में से आता है और इस लड़के का कार टॉय को पैर से कुचल देता है। वो लड़की उस कार को कुचले हुए देखकर बहुत रोने लगती है। तभी ये लड़का आता है और उस कार टॉय को उठाता है तो टूटा हुआ होता है। तभी ये लड़का अपने बगीचे में जाता है और लकड़ी से कुछ कारीगरी करने लगता है। धीरे धीरे वो कार का सभी पुर्जा बना लेता है। वीडियो में आगे क्या हुआ जानने से पहले अगर आप लोग इन से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों लड़का भी धीरे धीरे कर कार के सभी पुर्जे को बना लेता है और उस लड़की को देता है तो लड़की बहुत खुश होती है।